पूरे देशवासियों को सूरज क्लिनिक एंड मेडिकल स्टोर की तरफ से स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। ये दिन उन वीरों के लिए याद करना है जिनकी वजह से हम स्वतंत्र हैं, अपने देश में स्वतंत्र रूप से रह रहे हैं। उन वीरों को याद करने का दिन है। बहुत ही खूबसूरत दिन है। इस दिन को हम बढ़िया से सेलिब्रेट करें, बढ़िया से मनाएं और इस दिन हम प्रण करें कि देश के हित में जो भी हमसे बन पड़ेगा हम करेंगे। देश की सेवा में हमेशा तत्पर रहेंगे। इसी बात को विराम देते हुए मैं कुछ अपने प्रोडक्ट के बारे में बताने जा रहा हूँ। आप देखिए और यहाँ आइए और इसको परचेज करने की कोशिश कीजिए और जो भी हमसे बन पड़ता है उसके अच्छे वीडियो में बनाने की कोशिश करता हूँ। देखिए हमारे पास एक कफ सिरप है जो कि बहुत ही अच्छे फार्मूले से बना हुआ है। लीवोसाल्बुटामॉल सल्फेट, एम्ब्रोक्सोल HCl एंड गुइफेंसिन सिरप, जो कि बहुत ही अच्छे फार्मूले से बना हुआ, जो कि कफ में बड़ा ही रिलीफ देता है। थैंक यू।